एक कसूर औरत को बेरहमी से मारा है तो ये आरम भाई होगा ये भाई तो समुदाय में आता है मेरा बीवी चला गया बच्चा भी चला गया कुत्ते लोग आके ले के चला गया जंगलों ने पहाड़ की गहराई को जिरी बाम छिला बीस दिवस की सड़की रही है जेनु कारण छिला डॉट वर्ष की एक है, मुखिया ने मई बच्चे नहीं जाती है हिंसा પચાસ લોકો હુમલો કર્યો હતો આરોપ છે કે આ દરમિયાન એક મહિલા શિક્ષક પર બળત્કાર કરવામાં આવ્યો હતો તેના હાથ પગ કાપીને ગોળી મારી દીધી હતી ઇમ્ફાલ થી બસો વીસ કિલોમીટર દૂર આવેલા જકુરાડોર ગામ પહોંચ્યા અગિયાર નવેમ્બરે અહીંથી ત્રણ મહિલાઓ અને ત્રણ

और नताई समुदाय के जो लोग थे यहाँ के लोगों का आरोप है कि उन्होंने गांव के सत्रह घरों को जला दिया और यहाँ पर हंगामा करने के बाद भाग गए अहि हमने महिला शिक्षक ना संबंधी मरिया ते उन अति इस्ता के ते हमने उड़क जहर था तिथि हमें ते हमने चेहरों ने नाम जहर नहीं करी रहा अचानक अटैक किया है तो घर जलाया गया है बेकसूर औरत को बेरहमी से मारा है हाथ पाओ काट के जला दिया रेप भी किया है नजदीक भी नहीं जा सका इन लोग वाइपन साथ है ये समुदाय तो ये अरम्भा तेंगोल होगा ये बेताई समुदाय में आता है इन लोग फायर किया हुआ है वो ऑटोमेटिक वाइपन है और घर सतरह घर जलाया है आगामा कुकी हमार हमारे नेपाली यानी बंगाली कम्युनिटी ने लोग रहे से। નજીક માં રહેતા લોકો જણાવ્યું કે મેંકવાદીઓ નવ દસ જીપસી સાથે માં પ્રવેશ્યા હતા અમારા ગામમાં કેમ્પ છે પરંતુ તે દિવસે હુમલાખોરો આગ લગાવી રહ્યા હતા ત્યારે અમને બચાવવા કોઈ ના આવ્યું ગામના લોકો દાવો કરે છે કે મહિલા પર બળત્કાર થયો પરંતુ પોલીસે હજુ સુધી આ વાતની પુષ્ટિ નથી કરી અમે આઠ થી દસ કુકી અને વસ્તીવાળા ગામો વટાવીને ગામમાં પહોંચ્યા मैं इलाके में हूँ ये वही जकुराडोर गाँव है जहाँ ग्यारह नवम्बर को सी आर पी एफ और कथित कुकी उग्रवादियों के बीच मुठभेड़ हुई थी इस घटना में दस लोगो की मौत हुई थी और एक मिते परिवार के छह लोगों को अगवा कर उनकी हत्या कर दी गई थी इस घटना के बाद मणिपुर में हिंसा का दौर फिर से शुरू हो गया है अगर वही बीस जितना परिवार रहता था सीआरपीएफ कैंप